अजय, डॉलेंस ने अपना 2025 का लेटेस्ट मॉडल रोल आउट कर दिया है जो कि एम हनीफ ट्रेडर्स पर एक्सक्लूसिवली अवेलेबल है। इसका मॉडल का नाम है एलिगेंस प्लस। इसकी प्राइस है 185,000। ये कोई 2 टन का एसी नहीं है, ये 1.5 टन का एसी है जिसकी परफॉर्मेंस बहुत आउटस्टैंडिंग है। इसके अंदर एम्पेयर लॉक मैकेनिज्म दिया हुआ है जिसकी मदद से आप इसके 3 गियर लेवल सेलेक्ट कर सकते हैं, L1, L2, L3। मैक्सिमम इसके अंदर सेविंग ले सकते हैं। हेल्थ फिल्टर्स हैं, गोल्ड फिन है, T1 कंप्रेसर है, 2800 वॉट्स का एसी है, बिगेस्ट इंडोर बिगेस्ट आउटडोर है, बेहतर कूलिंग है, बेहतर परफॉर्मेंस है और ये साल की सबसे बड़ी सेल में एम हनीफ ट्रेडर्स पर लाइव है। तो अगर आप लेना चाहते हैं डॉलेंस की कोई भी अप्लायंसेस साल की सबसे बड़ी सेल के अंदर, तो आ जाए एम हनीफ ट्रेडर्स, गुलशन इकबाल, कराची में, और अपना पसंदीदा मॉडल को घर ले जाइए।